सब्सक्राइब करें लव बर्ड ट्रेडर को और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको मेरी वीडियो मिले सबसे पहले। मैं हूं आपका होस्ट गुलाम चिश्ती और आप देख रहे हैं लव बर्ड ट्रेडर को। भाई ये मैंने फिशर लेकर आया हूं मैं, ये आपको चेक करवाने थे। जो मेरी ऊपर की कॉलोनी थी जहाँ से फिंचे मैंने निकाली थी वहाँ मैंने फिशर के पीस छोड़े हैं। ये एक बाइक से 2 जोड़ों की बात हुई थी, लेकिन जब मैं लेने गया तो एक एक्सपायर हो गया था, उससे मर गया था। ये 3 पीस मिले हैं मुझे किसी के घर से। ये देखें, एक जोड़ा है और एक नर है। इसमें एक मादी भी लाकर छोड़ेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये मेरी कॉलोनी की वीडियो है। ये परिंदे भी चेक करें, किसी ने अच्छे पाले हुए हैं, घर के परिंदे थे माशाल्लाह, अच्छे खूबसूरत हैं। ये आपको पसंद आएंगे। इनकी प्रोग्रेस जैसे ही होगी वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। अभी एक 2 दिन के अंदर अंदर मैं और पीस लेकर आऊँगा, कम से कम 2 जोड़े और लेकर आएंगे। ये 4 जोड़े कर लूँगा मैं, और फिर ये माशाल्लाह इनकी प्रोग्रेस अच्छी हो जाएगी और ये अच्छे रहेंगे इस कॉलोनी में। व्यूअर्स आप देखें, फिशर के पीस देखें, और अगर आपको पसंद आए तो वीडियो पसंद आए तो मुझे बताना ज़रूर। और परिंदे देखें कैसे हैं। ये आपके लिए ऐसे वीडियो इसलिए लेकर आते हैं कि लोग ये समझते हैं कि परिंदे लोग पालते नहीं हैं घरों में। परिंदे लोगों का बहुत शौक़ है परिंदे पालने का। ये देखें, जैसे ही ऐसी इन जोड़ों की प्रोग्रेस आएगी आपको चेक करवाएंगे इंशाल्लाह। ओके व्यूअर्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो शेयर करें और लाइक करें और सब्सक्राइब करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम, फ़ी अमानिल्लाह।